बसमिल्लर रहीम व्यूअर्स आज की इस निश्चित में हम एक बहुत अहम टॉपिक पर गुफ्तगू करेंगे सिविल सर्वेंट चाहे सूबे के हों या मरक़ के हों उन्हें हर साल अपनी एसीआर, एनुअल कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट वो लिखवानी पड़ती है या महकमा ये अपनी रूटीन में एनअल कॉन्फिडेंशल जो है रिपोर्ट मुरतब करते हैं वो देखते हैं कि पिछले पूरे साल में सिविल सर्वेंट की क्या पोजीशन रही क्या जो स्पेसिफिक ऑब्ज़रवेशन उसमें रिकॉर्ड की जाती है उसमें कंपिटेंट अथॉरिटी जो रिमार्क्स फिल करते हैं तो देखना ये होता है कि उसमें सिविल सर्वेंट का कैरेक्टर कैसा रहा कंडक्ट कैसा रहा उसकी परफॉर्मेंस कैसी रही और सबसे बढ़कर इस पूरे साल के दौरान उसकी इंटेग्रिटी कैसे रही तो ये उसकी जो पर्सनल क्वालिटीज़ जो हैं इनको देखा जाता है और इनकी स्टैंडर्ड ऑफ परफॉर्मेंस को देखा जाता है ये हर साल के पहले महीने में ये लिखी जाती है और लिखने के बाद कंपिटेंट अथॉरिटी लिखती है और फिर इस पर काउंटर साइनिंग अथॉरिटी काउंटर साइन करती है और ये देखा जाता है कि जो रिमार्क्स इसमें इनकारपोरेट किए गए हैं क्या काउंटर साइनिंग अथॉरिटी जो है वो उनको उनसे इतफाक़ करती है समाइम इतफ़ाक़ होता है सम टाइम इतफाक़ नहीं होता तो ऐसी सूरत में काउंटर साइनिंग अथॉरिटी या रिपोर्टिंग अथॉरिटी इन दोनों को जो रिमार्क्स देते हैं अगर वो एडवर्स रिमार्क्स हैं तो उसके अगेंस्ट हायर अथॉरिटी को आ, आ, अपील की जा सकती है कि जनाब हमारा किरदार हमारा काम हमारी परफॉर्मेंस बहुत बेहतरीन रही इसके बाद इसके बावजूद ये जो रिमार्क्स हमारे ख़िलाफ़ आए हैं ये बिल्कुल गलत हैं और इसको जो हायर अथॉरिटी है वो रिकन्सिडर करेगी रिकन्सिडर करके वो समाध का मौका देगी और इस तरह वो गौर फिक्र करने के बाद या तो उनको मेंटेन रखेगी या फिर उनको सेटिसफाइड कर देगी अगर उनको मेंटेन रखा है तो सिविल सर्वेंट जो प्रोवेंस के हैं वो पंजाब सर्विस ट्राइबूनल में या दीगर ट्राइब्यूनल में ये जो मरकज़ के हैं वो फेडरल सर्विस ट्राइबूनल में अपील करते हैं और कहते हैं कि जी अपने ग्राउंड्स लेते हैं कि एनुलल कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट जो उनकी है वो गलत इसमें वो कर दिया गया है लिहाजा रिमार्क्स गलत रिकॉर्ड कर दिए गए हैं या काउंटर साइनिंग ने जो अपनी ऑब्ज़रवेशन दी है वो गलत दी है लिहाजा इस पर इस पर गौर किया जाए और गौर करने के बाद इसको मनसूख कर दिया जाए क्योंकि अगर इसको मनसूख ना किया तो उनके जो सर्विस कैरियर है उसमें स्टिग्मा आएगा और उससे परेशानी बढ़ेगी तो इसमें सर्विस ट्राइबूनल जो है वो मजाज़ है कि उसको सेटिसाइड कर कर सकता है एसीआर अगर सही नहीं है तो समझिए कि वो सर्विस uh, का मामला जो है वो ख़राब हो गया है और ए लिखने के बाद उसको फौरी तौर पर कन्वे करना भी ज़रूरी है अगर कन्वे ना किया जाए तो या कर दिया जाए और एक्शन ना लिए जाए तो ये टाइम बार्ड हो जाती है बाज़ात ए सी आर एक्सट्रेनियस कंडीशन या सरकमस्टानसिस की बुनियाद पर लिखी जाती हैं कई कंपिटन अथॉरिटी अपनी जाति पसंद और नापसंद की वजह से जो ए सी आर हैं वो ख़राब कर देते हैं हमने बहुत सारे केसेस में देखा कि कंप्यूटर अथॉरिटी ने ए सी आर लिखते वक्त थोड़ी सी ज़्यादी की कि बहुत से लोगों की अच्छी लिख दी और उन्हीं सरकमस्टांसिस में अपनी ज़ाती पसंद नापसंद की वजह से कुछ लोगों की ए सी आर ख़राब कर दी तो फिर हम उसके अगेंस्ट हायर अथॉरिटी में गए लेकिन फैसला मेंटेन रहा जब ट्राइबूनल में गए तो वहां हमने देखा कि उसमें रिमास को एप्रिशिएट नहीं किया गया और फौरन से पहले उनको सेटिस कर दिया तो इस किस्म की जो सूरत हाल है वो इंतहाई परेशान कुन होती है कि सारा साल काम किया बेहतरीन कारकर रही इंटेग्रिटी वाइज हम बहुत अच्छे रहे और सिविल सर्वेंट जो बेचारा बहुत सारे सरकमस्टांसिस को फ़ेस कर रहा होता है पूरे साल वो ज़रा सी पसंद और नापसंद की वजह से नुकसान और खसारे में जाता है अफसरान मजाज को इस सिलसिले में खुदा का खौफ करना चाहिए और ये देखना चाहिए कि सिविल सर्वेंट जो हैं किसी तरह भी नुकसान में न जाएं और उनको जो उनका सही रिमार्क्स है वो मिलना चाहिए और काउंटर साइनिंग अथॉरिटी को भी इस चीज़ पर ग़ौर करना चाहिए हमने ये बात बड़े गौर से देखी है कि बाज़ात कंपिटेंट अथॉरिटी जो रिमार्क्स देती है तो काउंटर साइनिंग अथॉरिटी वो एज़ इट इज़ उसको अप्रूव कर देती है ये बात भी जो है मुनासिब नहीं है सिविल सर्वेंट का सबका रिकॉर्ड बेहतरीन जो अगर है तो उसको भी कंसिडर करना चाहिए ये नहीं हो सकता कि एक आदमी की 10 साल की एसीआर तो बहुत अच्छी है लेकिन ऑल ऑफ ए सडन एक नए अफसर तशरीफ़ लाए उन्होंने उसकी उसको आ, किसी वजह से उसके जो रिमार्क्स हैं वो उनके अगेंस्ट आ गए और उन्होंने एसीआर खराब कर दी ये बात मुनासिब नहीं है और सर्विस सर्विस मैटर्स में ख़ास तौर पर ये जो गवर्नमेंट सर्वेंट हैं सर्विस मैटर में इनके मामलों को बड़े ही तहमुल से बुरदबारी से और गौर फिक्र से करना चाहिए देखना चाहिए क्योंकि इस तरह नुकसान का अंदेशा रहता है हमने ये भी देखा कि बाज़ात ए सी लिखने में डिले कर दी जाती है बाजत ए सी आर इसलिए नहीं लिखी जाती लिखी जा सकती कि वो अफसर मजाज जो है वो ट्रांसफ़र हो गया फिर बंदों को उनके पीछे जाना पड़ता है फिर अपनी ए सी आर लिखवानी पड़ती है तो इस इन हालात में इस किस्म की मुश्किल से भी बंदे को गवर्नमेंट मुलाजिम को बचाया जाए और हर साल टाइम से जनवरी फरवरी के महीने तक ये ए सी आर मुकम्मल हो जानी चाहिए और मुकम्मल होने के बाद जो भी उसका नतीजा निकलता है वो सिविल सर्वेंट को कन्वे कर देना चाहिए ताकि वो जजा और सज़ा के मुतलक जान सके और बर वक्त कोई एक्शन ले सके व्यूअर्स हमारी इस वीडियो को सब्सक्राइब करें लाइक करें और शेयर करें ताकि दीगर मुलाज़मीन इससे फ़ायदा उठा सकें थैंक यू